तो गाइस जैसा कि आपको पता है कि मैंने अपनी बाइक में भी रिसेंटली इंस्टॉल किया था SSP एग्जॉस्ट। तो आज अपने पास एक और बाइक आ चुकी है, ये लगी हुई है हमारी GT, जिसमें कि लगे हुए हैं SSP के एग्जॉस्ट। रिसेंटली मैंने इस पर एक फुल डेडिकेटेड व्लॉग भी बनाया था एंड ये गुरसेवक के बिग शॉट कैन लगे हुए हैं। तो दोनों की साउंड का कंपैरिजन करके मैं आपको सुनाने वाला हूँ कि कौन सी ज़्यादा अच्छी साउंड प्रोवाइड करती है। पहले मैं आपको सुनाने वाला हूँ गुरसेवक की साउंड। SSP की भी सुनाता हूँ कि वो कैसा साउंड करता है। दोनों को मैं साइड बाय साइड सुनाता हूँ कि दोनों कैसे साउंड करते हैं।